कॉस्मिक माइक्रोवेव बैकग्राउंड या CMB यूनिवर्स की पहली सेल्फी की तरह है। यह बिग बैंग के बाद से एक धुंधली सी चमक है जो लगभग 13.8 बिलियन साल पहले हुई थी। इसे यूनिवर्स के जन्म की एक झलक समझो। 1965 में दो वैज्ञानिकों ने रेडियो एंटीना पर काम करते हुए गलती से CMB की खोज की। उन्हें एक अजीब सी आवाज सुनाई दी जो असल में यह प्राचीन रोशनी थी। CMB वैज्ञानिकों को यूनिवर्स के शुरुआती दिनों को समझने में मदद करता है, यह कैसे फैला और यहां तक कि इसका भविष्य क्या होगा। तो अगली बार जब आप सितारों को देखें तो याद रखें, आप एक ऐसे यूनिवर्स को देख रहे हैं जिसका इतिहास बहुत ही शानदार और चमकदार है। कमाल है ना?